बहुत ज्यादा जंक फूड खाने से हमारा वेट सच में बढ़ जाता है। तो आज मैं पूरे 24 घंटे सिर्फ जंक फूड खाने वाली हूँ। सुबह उठते ही सबसे पहले मैंने अपना वेट चेक किया जो कि था 50 kg। तो ब्रेकफास्ट मैंने खाया ये चीजी पास्ता और उसके तुरंत बाद मुझे कुछ मीठा खाने का मन हो गया तो मैंने खाई थी 5 स्टार। फिर लंच के टाइम पे मैंने मंगाए थे गरम गरम छोले भटूरे जो कि बहुत ही ज्यादा टेस्टी थे। शाम होते ही भूख लगी तो मैंने खाई ये चिप्स और उसके साथ कोल्ड ड्रिंक। रात होते ही मैं बाहर निकल गई और वहाँ मैंने बहुत सारी चीजें खाई। पानी पूरी के बाद मैंने खाया पनीर रोल, फिर मैंने खाया बर्गर और फिर लास्ट में ओरियो शेक पी के तो मेरा पेट ही भर गया था। और फिर रात में वेट चेक किया तो वो लिटरली 50 से 52 kg हो चुका था।